हे गाजी भाई, फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल प्रमोट टेक्निकल आइडिया में। तो आज इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ कि सिंगर भाइयों अपने सिंगिंग के लिए मोबाइल से ये बेहतर प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो जो हमारे चैनल पर हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन दबाना ना भूले, तो कोई भी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंचा। तो चलिए अब देर न करते हुए वीडियो को करते हैं शुरू। सबसे पहले करना क्या, मोबाइल डाटा ऑन करना है, प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद सिंपली गाइस आपको सर्च बॉक्स में सर्च करना है ईचो। ईचो सर्च करने के बाद सिंपली गाइस ECHO सर्च करने के बाद सिंपली गाइस आपको इंस्टॉल कर लेना है। मेरे में ऑलरेडी इंस्टॉल है तो मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद सिंपली गाइस आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। सिंपली गाइस आपको यहाँ 3 डॉट दिखाई दे रहा है, 3 डॉट पर क्लिक करना है। 3 डॉट पर क्लिक करने के बाद सिंपली गाइस आपको यहाँ सेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, बीच वाला सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद ईचो इफेक्ट ऑन प्लेबैक आप इसको ऑफ होगा तो ऑन कर दीजिए। और सिंपली गाइस आपको यहाँ दिखाई दे रहा होगा ईचो बैलूम पे आपको क्लिक करना है। ईचो बैलूम पे क्लिक करने के बाद सिंपली गाइस आपको 20% कर देना है। ईचो बैलूम को 20% करने के बाद ईचो डेली को आपको सिंपली गाइस आपको कर देना है 0.2 सेकेंड। अब 0.2 सेकेंड के करने के बाद सिंपली गाइस आपको यहाँ दिखाई दे रहा होगा रिकॉर्ड बटन, होल्ड टैप टू रिकॉर्ड। तो आपको सिंपली टैप टू रिकॉर्ड या होल्ड टू रिकॉर्ड पे किसी पे कर देना है। होल्ड टू रिकॉर्ड पे किए रहेंगे तो आपको सिंपली वहाँ क्लिक करके और सिंगिंग करना पड़ेगा। आपको टैप टू रिकॉर्ड करना होगा तो आप छू करके ऐसे छोड़ देंगे तो रिकॉर्ड होता रहेगा। तो आपको जो पसंद आए उसको कर लीजिए। तो मैं होल्ड टू रिकॉर्ड पर ही छोड़ देता हूँ। तो अब आप चेक कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।